1 2 3 मुझे सारे दिखाई दे रहे हैं बहुत दूर से। दे रहे हैं ना? चाबी लगा वही बोल रहा हूँ, ये लो। मैं दूर से ही देख लेता हूँ। सब आगे तो पता चल ही जाएगा। नहीं देते सुपर लाइट में। हम अपने आप डाउन हो जाएंगे ना, फिर देना पड़ेगा। रेस नहीं कहा जाएगा। रेस लंबा रेस देते हैं ना, इसको रेस नहीं बोला जाएगा। कहते हैं तो इसको अच्छा, ये ऐसे डाउन कैसे चला ये यार? ये दब गया होगा। कैसे दब गया यार? इसको ऊपर उठा दो बस। ये है सिस्टम और कुछ नहीं है? मतलब इतना पावर मेरे अंदर, मैं तो बजरंग बली का पुजारी बन गया। हाँ जी बोलो। ना ना, बिल्कुल देखना चाहिए, आपकी ड्यूटी है। कोई छेड़ा खानी ना कर पाए बाइकों की। ये हमारा टायर पंचर हो गया था, तो हम इसको ठीक करवा रहे हैं। ठीक हो गया क्या सारू? देखो उधर से। मेरे को तो नहीं पता चल रहा ही, बताइए। हाँ ठीक है। और पेट्रोल दे देना चाहता हूँ। नहीं कह रहा हूँ, ठीक हो गया क्या ये? देखो उधर से साइलेंसर बहुत ज़्यादा हीट होता है ना, इसलिए इसको लगा रखा है। हाँ, ऑन करके जरा चेक करो अलाइनमेंट का, वो बोल रहे थे ना, अभी चेक कर लो लगे। बहुत तेज है। आओ के हमको लगता है मैं नहीं बोल रहा। एक मिनट, लाइन की वजह से लाइन से मिली है पूरी। वो लाइन मिली हुई है। जीटी के टायर, इंटरसेप्टर के टायर, हाँ हिमालयन का टायर हाँ खुल जाता है तो अलाइनमेंट के लिए सेटिंग होती है। ठीक है, मतलब अलाइनमेंट होगा। अगर एक बार खुल गया तो अलाइनमेंट करवानी पड़ेगा। हाँ, तो यार ये तो बड़ा झमेला है यार मेरे लिए। कोई झमेला नहीं, बाइक चल के आएगी और होगा। अरे वो तो ठीक है, फिर से हवा निकालो, फिर से झमेला करो, फिर ट्यूब खोलो। अगले व्हील में ज्यादा दिखा रहा है। हाँ? अगले व्हील में ज्यादा दिखा रहा है। ज्यादा दिखा रहा है, अलाइनमेंट हाँ ज्यादा दिखा रहा है। है ना?
इसकी लाइन वगैरह ठीक है पीछे वाले की? ये लाइन भी मिलाना पड़ेगा। अलाइनमेंट होगा तो लाइन दोबारा मिला देना उसको। साबुन डाल दोगे? टायर खोलेंगे, सिर्फ ऑयलिंग करेंगे और साबुन डालोगे ऑयल डालोगे? साबुन या ऑयल जो भी डाल। साबुन ही डालोगे, ऑयल डालने से फिर वो गड़बड़ होता है। साबुन डाल देंगे, साबुन डाल के लाइनिंग मिला देंगे और अलाइनमेंट कर देंगे। ठीक है, ठीक है। 10 मिनट रुको, पानी पी लो जब तक। पानी पियो, पानी पियो, पानी पी लो, पानी पी लो फिर चल देंगे। आज पूरा दिन मेरे इन बाइकों के मत्थे चढ़ गया। पहले उसके टूट गए सारे कुत्ते। एक नीचे बताओ, जब भी चेन पॉकेट टूटता है तो क्या एक साथ कट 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 टूट जाते हैं थोड़ी थोड़ी देर में? इसको टूटेगा तो टूटेगा ही। नहीं, एकदम फर्स्ट क्लास था, कोई दिक्कत नहीं था। सुबह में यहाँ से गया, एक टूटा, दूसरा टूटा, तीसरा टूटा, फिर जैसे जैसे मैं आगे बढ़ रहा हूँ टूटते ही चले गए सारे। एक नका टूटेगा ना, हाँ, वो लाइनिंग बदल जाती है, तो इसलिए सारे टूट जाते। टूट गया। जितना चलाओगे उतना ही टूटता जाएगा। हाँ, तो सारे ही टूट गए थे वहाँ पहुँचने तक, संजय के पास तक। मतलब चल के चली गई है ना? हाँ, ले तो चला के ही गया यार, वहाँ से ऐसे तो नहीं ले जा सकता था। अलाइनमेंट जल्दी नहीं आउट हो गया यार। अभी कितनी चली है देखा, 5000 7000 चली है, जल्दी आउट हो रहा है क्यों? हाँ, जल्दी हो रहा है। क्यों, कितने में होना चाहिए? हाँ बाबूजी, इसको मेरे हिसाब से 4-5 महीने हो गया होगा। इसको तो साल भर हो गया, ये चलती कहाँ है? अलाइनमेंट करा, जब ली थी तभी करवाया था। तभी करवाया। हाँ, कंपनी में टेढ़ा मेढ़ा रहता है, वारंटी पे नहीं था, पर पे करके करवाया था मैंने। वारंटी सालों में दिया नहीं था, नहीं यार, मेरे को अच्छी भी पर्ची दिया था।